नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे कुशवा कंप्यूटर सेंटर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक वीडियो लेकर आया हूं, जो कि मैं इसकी वीडियो पहले अपलोड कर चुका हूं। तो दोस्तों, इसमें मैं डिटेल्स बताने जा रहा हूं कि जहां हमारे अभी प्रयागराज यानी इलाहाबाद में जो कुंभ चल रहा था, उसके खत्म होते हुए रेलवे में दूसरा कुंभ चालू कर दिया है, जो कि हमारे देश के सिर्फ बेरोजगार युवाओं के लिए है कुंभ जारी है। तो दोस्तों, अभी रेलवे में वैकेंसी का कुंभ चल रहा है, यानी वैकेंसी लाखों की तादाद में वैकेंसी निकली हुई है, यानी 1.5 लाख के प्लस में समथिंग वैकेंसी एक साथ निकली हुई है। तो दोस्तों, इसको मैं आपको क्रमवार बताऊंगा कि कौन वैकेंसी किस विभाग से निकली हुई है और किसके लिए क्या एलिजिबिलिटी है और किसके लिए आपको क्या करना होगा। तो दोस्तों, आप देखते रहिए हमारे चैनल को, और मैं वीडियो को आगे बढ़ा रहा हूँ दोस्तों। तो दोस्तों, इसमें आप देख रहे हैं जो कि रेलवे में ग्रुप डी रेलवे फर्स्ट की जो वैकेंसी निकली हुई है, ओनली 10 पास से इसमें एलिजिबिलिटी रखी गई है। मतलब इसमें जो ये क्वालिफिकेशन है वो ओनली 10 पास, या फिर जिसके पास ITI है तो ITI भी लगा सकता है। तो ओनली 10 पास से वैकेंसी निकली हुई है, जिसमें पोस्ट रखी वैकेंसी की बात की जाए तो वैकेंसी 1,03,739 पोस्ट पर वैकेंसी निकली हुई है। और इसमें एज जो है वो 18 से लेकर 33 वर्ष मांगी गई है। और दोस्तों, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन मैं आपको थोड़ी जाकर दिखा दूँ। यह हमारा नोटिफिकेशन है, जिसमें 1,03,739 पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई है ग्रुप डी रेलवे की दोस्तों। तो इसमें जो आप देख सकते हैं इसमें कब से कब तक क्या हो रहा है दोस्तों। इसमें जो फॉर्म नोटिफिकेशन अलर्ट हुआ था वो 23 फरवरी 2019 को हुआ था, और इसकी जो फॉर्म भरना प्रारंभ हो गए थे वो 12/3/2019 से हो गए थे। और दोस्तों, इसकी जो क्लोजिंग डेट रखी गई है वो दोस्तों 12/4/2019 रखी गई है, यानी 12 अप्रैल 2019 तक यह फॉर्म अप्लाई किए जाएंगे। दोस्तों, यह रेलवे में नौकरी पाने का बहुत अच्छा मौका है, जिसमें 1,03,000 वैकेंसी प्लस में निकाली गई है। और दोस्तों, इसकी दूसरी वैकेंसी पर मैं ले चलता हूँ आपको। तो दोस्तों, यह रेलवे का दूसरा नोटिफिकेशन है, जो कि दोस्तों NTPC यानी NTPC 10+2 एंड ग्रेजुएट लेवल वायरस पोस्ट रिकॉर्ड में 2019। तो दोस्तों, यह जो वैकेंसी है वह 12th एवं ग्रेजुएट से निकाली हुई है। दोस्तों, यह NTPC की वैकेंसी है, जो कि रेलवे वैकेंसी है। और दोस्तों, इसमें आगे बात करते हैं, इसके फॉर्म भरना प्रारंभ 1/3/2019 से हो गए थे दोस्तों, यानी 1 मार्च 2019 से इसका फॉर्म भरना प्रारंभ हुए, जो कि 31 मार्च 2019 तक फॉर्म भरे जाएंगे। और इसमें फीस की बात की जाए तो जनरल और कैटेगरी के लिए 500 रुपये फीस रखी गई है, और ST SC एंड PH एंड फीमेल कैंडिडेट के लिए 250 रुपये फीस रखी गई है। दोस्तों, इसमें वैकेंसी की बात की जाए तो इसमें भी वैकेंसी 35,277 पोस्ट पर वैकेंसी निकाली हुई है, यानी कि दोस्तों ये पोस्ट भी कम नहीं है। ग्रुप डी में 1,03,000 वैकेंसी निकाली गई है, और इसमें NTPC में 35,277 पोस्ट निकाली गई हैं। दोस्तों, इसमें एलिजिबिलिटी जो है वो कुछ पोस्ट है जो 12 पास से निकाली गई हैं, यानी 12th पास से निकाली गई हैं, और बाकी सब बैचलर डिग्री यानी ग्रेजुएट पास से वैकेंसी निकाली गई हैं। इसमें दोस्तों ट्रैफिक असिस्टेंट, बोर्ड्स गार्ड्स, सीनियर कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क, इस प्रकार दोस्तों इसमें स्टेशन मास्टर तक की भी जो वैकेंसी इसमें है वो शामिल की गई हैं। दोस्तों, स्टेशन मास्टर के लिए भी आप यहाँ से डायरेक्टली पहुँच सकते हैं। और दोस्तों, इस प्रकार अब हम आपको ले सकते हैं, इसके 2 वैकेंसी जो हो चुकी हैं, तीसरी वैकेंसी पर ले चलते हैं दोस्तों हम आपको। तो दोस्तों, यह रेलवे की 2019 की तीसरी वैकेंसी जो है, तीसरा नोटिफिकेशन मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ दोस्तों। यह रेलवे रिक्वायरमेंट 2000 यानी RRB पैरामेडिकल कैटेगरी रिक्वायरमेंट 2019, यह पैरामेडिकल स्टाफ के लिए जो वैकेंसी निकाली गई है दोस्तों, यह ओनली पैरामेडिकल स्टाफ के लिए ही वैकेंसी है। दोस्तों, इसमें आप देख सकते हैं इसके फॉर्म जो अप्लाई प्रारंभ हुए थे वो 4 मार्च 2019 से फॉर्म भरना प्रारंभ हुए थे, जो कि 2 अप्रैल 2019 तक फॉर्म भरे जाएंगे इसके। इसमें फीस वही सेम कंडीशन है, 500 रुपये जनरल OBC एंड ST SC और PH, और महिला कैटेगरी के लिए 250 रुपये रखी गई है। इसमें वैकेंसी बात की जाए दोस्तों तो इसमें थोड़ा वैकेंसी कम है, ओनली पैरामेडिकल इसलिए उसी हिसाब से इसमें वैकेंसी दी गई है। इसमें 1,937 पोस्ट दी गई है दोस्तों, जो कि आप देख सकते हैं 1,937 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। इसमें एलिजिबिलिटी की बात की जाए यानी योग्यता की बात की जाए तो इसमें साइंस ग्रुप से डिग्री होना अनिवार्य रखा गया है, साइंस से आपके पास यदि डिग्री ही मात्र है तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। और यदि आपके पास डिग्री डिप्लोमा जो भी है, नर्सिंग GNM है, तो आप इसमें
अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। और पैरामेडिकल में एक रेलवे पैरामेडिकल पोस्ट पर बहुत अच्छी जॉब पा सकते हैं दोस्तों। तो इसमें जो मैं आपको पोस्ट बताने जा रहा हूँ वो फार्मासिस्ट ग्रेड 3 की हैं और लैब असिस्टेंट ग्रेड 2 की हैं तथा स्टाफ नर्स की भी हैं और रेडियोग्राफर की भी हैं। इसमें दोस्तों आप ईसीजी टेक्नीशियन की भी है। इस प्रकार से दोस्तों आप इसमें देख सकते हैं बहुत सारी पोस्टें हैं। आपके पास यदि इसमें मात्र साइंस ग्रुप से कोई भी डिग्री है तो आप इसमें एलिजिबल हैं और आप इसमें जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको इसके चौथा नोटिफिकेशन है उस पर, चौथी वैकेंसी है उस पर चलता। तो दोस्तों यार देखिए चौथा नोटिफिकेशन है जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। तो यार जो नोटिफिकेशन है वह दोस्तों रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड यानी इंडियन रेलवे की तरफ से जो निकाला गया है। यह दोस्तों मिनिस्ट्रियल एंड सिलेक्टेड बाय पोस्ट रिक्वायरमेंट यानी मिनिस्ट्रियल पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। तो दोस्तों इसको मैं आगे बताने जा रहा हूँ इसमें क्या चाहिए आपको और क्या करना होगा। दोस्तों इसके सबसे पहले इसकी डेट के बारे में समझ लेते हैं। इसकी जो फॉर्म प्रारंभ हुए थे वो दोस्तों 8/3/2019 से फॉर्म भरना प्रारंभ हुए थे, यानी 8 मार्च से फॉर्म भरना प्रारंभ हुए थे और दोस्तों जो कि 7 अप्रैल 2019 तक फॉर्म भरे जाएंगे। फीस की कंडीशन सेम रखी गई है। जनरल ओबीसी 500 रुपये और ST SC और महिला के लिए 250 रुपये। इसमें वैकेंसी की बात की जाए दोस्तों, इसमें वैकेंसी भी सीमित वैकेंसी रखी गई हैं, यानी 1665 वैकेंसी निकाली गई है दोस्तों। तो ये भी ठीक वैकेंसी है, मिनिस्ट्रियल लेवल की वैकेंसी है। तो दोस्तों 1665 पोस्ट कम नहीं होती है, ये पोस्ट बढ़िया पोस्ट निकाली गई हैं। इसमें इसकी बात की जाए तो 18 से लेकर 45 वर्ष तक वैकेंसी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। 18 से लेकर 45 वर्ष तक एज रखी गई है। और दोस्तों इसमें एकता की बात की जाए जो कि आप देख सकते हैं दोस्तों, तो इसमें मास्टर डिग्री कंपलसरी रखा गया है दोस्तों। मास्टर डिग्री प्लस में DED साथ में होना कंपलसरी है। इसमें जैसे कि PGT टीचर बायोलॉजी इंग्लिश मीडियम, PGT टीचर इंग्लिश, PGT टीचर जियोग्राफी, मतलब इसमें विषय के अनुसार आपकी डिग्री डिवाइड की गई है दोस्तों। जैसे कि जिस प्रकार से PGT टीचर बायोलॉजी जो है तो उसमें मास्टर डिग्री साइंस ग्रुप से मांगे और मिनिमम कम से कम 50% परसेंटेज के साथ मांगा गया है दोस्तों, और साथ में B.Ed एग्जाम पास मांगा गया है। इसी प्रकार PGT टीचर इंग्लिश के लिए देखा जाए दोस्तों तो इसमें मास्टर डिग्री आर्ट्स स्ट्रीम यानी लेटेस्ट कम से कम जो 50% मार्क्स है उसके साथ उत्तीर्ण होना चाहिए, वो भी इंग्लिश के साथ, यानी इंग्लिश लिटरेचर में इसके साथ डिग्री होना जरूरी है और साथ में B.Ed पास। तो दोस्तों इसमें टीचर सारी की सारी पोस्ट टीचर की हैं, टीचरों के तो उसमें B.Ed का जो बराबर रखा गया वो भी है और साथ में मास्टर डिग्री इसमें कंपलसरी मांगी है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारी चारों वैकेंसी हो चुकी हैं, जो चारों नोटिफिकेशन हो चुके हैं जो कि 2019 में भर्ती जारी है। तो दोस्तों आप इस कुंभ में न कहीं भटकना जाएं और जितनी भी वैकेंसी आपके लिए एलिजिबल है सभी के लिए अप्लाई जरूर करें। और दोस्तों इस कुंभ में आप भी स्नान करें और एक अच्छी से अच्छी नौकरी पाएं। धन्यवाद दोस्तों।